some topics which are left over from chapter number 14. Basically, it's lecture number 16. You can consider it to be week 16th week lecture. Basically, two topics are just left, although it's just a very small portion of the chapter. It's important. The two topics here we are considering are three-phase circuits. And for this, basically, we are using another book. I will share this book as well. This book has many things which are quite common to the book we are considering from Van Valkenburg. So I will share this book as well. I don't remember if I had shared already. If I think we had might have mentioned in the beginning that this book is sort of a reference book. So, but it is a good book as well to look at the topics which we have covered in the electrical network analysis course. And the second topic is about Telligen's theorem. This topic is again from Valkenburg book we are considering. So normally what we have been looking at the circuits, all circuits which we have until now covered and seen in this course or other courses which you have seen, all you can think of them as single phase circuits. So what is three phase circuits? So because in some of the homes we have got three phase supply, when we have generators which are, for example, at the dams or big generators, they usually generate three phase supply, and our transmission system also has three phase transmission lines. Distribution also has three phase lines, although their voltages are different. So how are these three phase circuits? How do we do their analysis? So you will have later on better deep courses which will cover these topics in much detail, but just some small introduction here. Basically, there are two types of, you can broad category, two broad categories are Y, or they're also called star or Y circuits, and the other is delta circuit. So, and then we have got source and load. So left hand side is showing us the source circuit and right hand side is showing us the load. So we can have a generator source, we can have so three sources basically connected as y jo aap capital y hai yahan par niche dekh sakte hain isko y bhi log likh dete hain lekin इसको कैपिटल वाई भी लिख दे, दैट्स गुड एनफ. ओके, आम तौर से ऐसे लिखा जाता है, जस्ट यूज कैपिटल वाई. सो यू कैन सी थ्री वोल्टेज सोर्सेज, देयर कॉमन टर्मिनल मेड बाय जॉइनिंग दीज नेगेटिव एंड्स एंड द थ्री टर्मिनल्स व्हिच आर द अदर हैंड साइड वी आर सी एट द मोमेंट वी सी देम ओपन, बट देन लेटर विल कनेक्ट देम. सो ए बी सी आर देयर, you can think of them output terminals. So we can connect this neutral N or the common terminal with ground as well, although ground is not shown here. Ground is not necessary, but for protection and many other things and keeping the reference voltage and other things as some constant things, then we require it to be connected to via ground. Neutral is connected to nominal. So similarly, our loads end where we have got load. The load can also be a three phase load and it can be connected via in the form of a Y load, Y connected load. So A dash, B dash and C dash give us a three terminals. So we can connect A with A dash. For example, this is for example, it's not necessary to connect like this. It's necessary nahi hai. But we can do that, that we connect A with A dash and we can connect and we might be able to connect B with B dash. Okay, so we can do like this and we can connect C with C dash.
So then it will give us a simple complete network where we have got source and load. On the way, in the way between, I have not shown anything on the way, but yes, our real circuits, real transmission lines or distribution lines or real wires have got some resistance. They might have some inductance. They might have some capacitance to ground as well. These things are also can be shown, but for our simplicity, for instance, just we say that lossless connections are available. Similarly, we can have delta connected loads. In delta connected load, you can see it's a bit of strange thing. Yes, it is much stranger than this one. आप यहाँ से देख सकते हैं कि आज वोल्टेज सोर्सेज आपके कैसे लगे हैं कि एक का पॉजिटिव एंड दूसरे का नेगेटिव एंड, इसका पॉजिटिव एंड दूसरे का नेगेटिव एंड, इसका पॉजिटिव. सो ऑल ऑफ दीज थिंग्स आर कनेक्टेड इन सच स्ट्रेंज मैनर, लुक्स स्ट्रेंज. और अब यहाँ पर तो आप ग्राउंड कैसे डिफाइन करें, ग्राउंड भी हम नहीं बता सकते कि भाई न्यूट्रल ग्राउंड या वो चीज़ कहाँ है, वो नहीं है. यू कैनॉट डिफाइन इट इन डेल्टा. सो our loads can also be connected as delta connection. So let's look at how we define these things or how we can. So let's look at a Y connected or star connected three phase source. ठीक है जी, three phase source जब भी हमने लिखा था वो V1, V2, V3 क्या लिखे थे वहाँ पर. अब V1, V2, V3 हमने लिखा, उसको हम बेसिकली वी आर गोइंग टू गिव देम प्रॉपर नेम. दीज थ्री लाइन्स ABC, तो दीज थ्री टर्मिनल्स विच आर यू कैन से अवेलेबल फॉर द यूज़र और फॉर सप्लाई ऑन द नेटवर्क और एंड दीज आर थ्री जनरेटर्स. नेगेटिव टर्मिनल्स आर कनेक्टेड टुगेदर टू फॉर्म अ न्यूट्रल एंड वोल्टेज बिटवीन दिस न्यूट्रल एंड दिस टर्मिनल ए. सो दैट विल बी द वोल्टेज जनरेटेड बाई दिस लेफ्ट हैंड साइड जनरेटर V1 कह लें या V, तो दिस इज VAN. सिमिलरली वी हैव गॉट VBN एंड VCN एंड दीज वोल्टेजेस बिटवीन दे आर कॉल्ड बेसिकली फेज वोल्टेजेस. सो हेयर वी कैन लुक एट द वोल्टेज बिटवीन A एंड B, दैट वुड बी लाइन वोल्टेज, यू कैन से लाइन टू लाइन. So let's see, VAN are phase voltage and VAB are called line voltage. ठीक है जी, basically three lines आपने देखी होंगी. आप अगर जैसे चौथी भी होती है, चौथी line भी होती है, आप 11 kV का circuits आपको अक्सर नज़र आते हैं अगर आपने कभी गौर किया हो. उससे अच्छा ये था कि हम उसकी picture भी आपको दिखा देते हैं. चौथी लाइन भी बाद वक़्त होती है लेकिन शो नहीं की जाती. Most of the time, 11 kV circuits are visible, quite visible in our near vicinity. If you see outside the transformer in your neighborhood, there will be a transformer there which supplies voltage to the local community. So what is entering into a transformer, you will see three lines, three wires, which are basically horizontal to the surface of the earth. Most of the times, at some places you will find three lines are parallel as are vertical configuration, but most of the time near the transformer they are basically three lines which are parallel to the surface of the earth. They are, and then these three lines basically are forming a delta or Y connection. So it depends कि आपका पीछे से network किस किस्म का delta connection है, तो वो उसका अगर वो वाई कनेक्शन है तो इट कैन हैव फोर्थ लाइन एज वेल समटाइम्स. लेकिन मोस्ट ऑफ टाइम यू विल सी दैट अच्छा, कहीं पर आप देखेंगे कि जनाब आपके पास बड़े, यू हैव गॉट बिग पिलर्स और बिग कहते हैं खम्बे जिन्हें कहते हैं, बड़े बड़े पिलर्स हैं बाद का विचार बाद का आपके पास वो यू विल सी स्पेशल फॉर्म जो हमारे होते हैं लोहे के जो होते बने होते हैं मेड ऑफ मेटल. और यू विल सी टू सर्किट्स इन पैरेलल, थ्री ऑन वन साइड, थ्री लाइंस ऑन द थ्री वायर्स ऑन द अदर साइड. बेसिकली देयर आर टू पैरेलल सर्किट्स व्हिच आर रनिंग सप्लाइंग.
ये आप जो देख रहे हैं ए बी और सी, बेसिकली दीज आर द टर्मिनल्स, दीज कैन बी कनेक्टेड टू अ ट्रांसमिशन लाइन और डिस्ट्रीब्यूशन लाइन फॉर सप्लाइंग पावर, ठीक है जी। तो और यहाँ पर वी ए एन क्या है, वो है फेज वोल्टेज, ठीक है। ये थ्री फेज, ये एक फेज ये कहलाएगा, ए बी सी जो है ये थ्री फेजेस, यू कैन कॉल देम थ्री फेजेस, एंड द वोल्टेज बिटवीन ए एंड न्यूट्रल इज वी ए एन, इट्स कॉल्ड फेज वोल्टेज, वन फॉर द वन फेज, अदर फेज इज वी बी एन, थर्ड फेज वी सी एन, एंड वी कैन ऑल्सो हैव द वोल्टेज बिटवीन सम, वी कैन हैव सम वोल्टेज वोल्ट मीटर समवेयर हेयर समथिंग लाइक दिस, वोल्ट मीटर में लिखने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है जी। वैसे ही आप खुद से वोल्ट मीटर लगाने की कभी कोशिश ना करें। तो दैट वोल्ट मीटर इज शोइंग अस, गिविंग अस वी वी ए बी, विच वी ए बी इज बेसिकली कॉल्ड, इसको लाइन टू लाइन भी कहते हैं या लाइन वोल्टेज कह देते हैं, वी ए बी विच इज कॉल्ड लाइन वोल्टेज, ओके। सो अगली एक टर्म आ गई है बैलेंस सोर्स की। बैलेंस सोर्स कैसा होना चाहिए, उसमें दो बातें बुनियादी हैं। एक तो ये कि तीनों जो वोल्टेज आपके जो सोर्सेज हैं उनकी जो पीक वोल्टेज, जो एक तो वो साइनोसाइडल होनी चाहिए ना, बेसिकली वी नीड साइनोसाइडल वोल्टेज सोर्सेज, एंड द पीक वोल्टेज ऑफ ऑल द थ्री इज सेम, ठीक है जी। एंड द फेज डिफरेंस, ये से हमने फिगर में खुद से इसको इस तरह शो कर दिया, ये तो ज़रूरी नहीं है कि ये, इट्स नॉट नेसेसरी कि दैट दे आर कनेक्टेड जस्ट इन अ स्टार कनेक्शन, आप तीन को ऐसा भी कनेक्ट कर सकते हैं, यस दिस कनेक्शन इज ऑल्सो अलाउड, बट स्टिल इट इज अ स्टार कनेक्टेड बिकॉज वी हैव गॉट वन कॉमन पॉइंट विच इज कनेक्टिंग देयर नेगेटिव टर्मिनल्स ऑफ द वोल्टेज सोर्सेज, एंड द प्लस साइड आर सप्लाइंग वोल्टेज और पावर टू द लोड साइड। सो बैलेंस सोर्स में एक तो ये होगा, ये जो तीनों के वोल्टेज है ना, वी ए एन, वी बी एन, वी सी एन, क्योंकि मैग्नीट्यूड है वो एक जैसा होना चाहिए, ये फेज वोल्टेज जैसे कह रहे हैं वी फेज, ठीक है जी, एक जैसा होना चाहिए। दूसरा कि एंगल जो है इनका आपस में, दैट यानी जो डिफरेंस है, बिकॉज दीज थ्री फेजेज दे आर नॉट इन फेज, दे हैव डिफरेंट फेजेज, ठीक है जी, दे हैव फेज डिफरेंस बिटवीन देम, और यू कैन से एंगल बिटवीन देम, दैट शुड बी लाइक दिस। ये अगर एक को हम अलाइन विद ज़ीरो कर दें, जीरो डिग्री ज़ीरो, नहीं वो अगर वो यहाँ पर सनी शो किया, चलिए यहाँ ज़ीरो वाला कौन सा होगा, यहाँ से कौन सा कह सकते हैं, वी एम है यहाँ पर, ठीक है, दूसरा वी 120 पे, 140, 240 पे, ये बेसिकली इसने कोसाइन शो किए हैं, ठीक है। तो एक आपका ये जो है पहला, ये वी ए एन है, ठीक है, और दूसरा जो है वो ये वी बी एन है, तीसरा वी सी एन है। सो आपस में दे आर 120 डिग्री फेज अपार्ट, फेज डिफरेंस इज 120 डिग्री, 120 सो इट मेक्स 360 डिग्री टोटल, सो दैट्स वाई दे आर बैलेंस्ड, ठीक है जी। तो व्हेन वी कनेक्ट देम टू देयर कॉरेस्पॉन्डिंग, यहाँ पर जैसे राइट फिगर वी कैन सी देयर लोड, जो कि वो भी वाई कनेक्टेड है या स्टार कनेक्टेड लोड है, ठीक है जी। सो एंड देयर वी हैव करंट फ्लोइंग थ्रू देम, दैट करंट आई ए, आई बी एंड आई सी इन द ऑल द थ्री फेजेस, और यहाँ पर आपको एक आई एन भी शो किया हुआ है। तो बैलेंस जब होगा सिस्टम सोर्स और लोड, देन दिस आई एन विल बी ज़ीरो बेसिकली, लेकिन जब बैलेंस नहीं होता इट इज़ नॉट ज़ीरो, दिस इज़ ज़ीरो फॉर बैलेंस सिस्टम। तो आइडियली वी रिक्वायर आवर थ्री फेज सर्किट्स टू बी बैलेंस्ड, सोर्स बोथ ऑन द सोर्स साइड एंड द लोड साइड, लेकिन इन रियलिटी इट डजेंट हैपन। इन रियलिटी आपका लोड जो है ख़ास तौर से सोर्स साइड पे तो हो जाता है, सोर्स साइड बैलेंस इज ईजी, दे डिज़ाइन द ऑल द थिंग्स इन सच अ मैनर दैट इट कैन बी मेंटेन्ड टू हैव अ बैलेंस सोर्स, बट ऑन द लोड साइड इट इज़ डिफ़िकल्ट। हाँ, अगर कि अगर आपके लोड्स ऐसे हों जो इट्स थ्री फेज लोड है सारे का सारा, थ्री फेज मोटर, आप यू वॉन्ट टू रन थ्री फेज मोटर और थ्री सम
three-phase devices. So most of the time when we have got three-phase devices, they are designed in such a manner that their impedance are matching. All the three phases have same impedance. Okay. So in that case, we can expect to have IN equal to zero and a balanced load. But if we look at our houses and such connected loads where basically we don't have exactly three-phase loads all the time. लोग घर में जैसे हमारे घर में भी थ्री फेज हमने सर्किट लिया हुआ है लेकिन हमने कुछ हिस्सा एक फेज पे कुछ कोई थ्री फेज लोड कोई भी हमारे पास वी डोंट हैव एनी थ्री फेज लोड इन आवर हाउस बट स्टिल आई हैव गॉट वी हैव गॉट थ्री फेज सप्लाई टू आवर हाउस सो दे द वायरिंग वेट वी डन सम पोर्शन ऑफ द हाउस हैज बीन कनेक्टेड टू फेज ए सम कनेक्टेड टू फेज बी सम टू फेज सी ऐसे ए बी सी इन फेज कहते नहीं हम तो वेल लेट्स ए बी सी यहाँ पे कह दें कोई ऐसी बात नहीं तो वहाँ पर हम रेड कलर के हिसाब से चलते हैं रेड येलो ब्लू नॉर्मली व्हाट फेज वी यूज इन आवर इलेक्ट्रिकल सिस्टम्स इन प्रैक्टिस वी यूज बेसिकली द कलर द फेजेस आर आइडेंटिफाइड विद कलर्स इट डजंट मीन दैट द करंट हैज सम कलर करंट इज सिमिलर दे वुड हैव सिमिलर एंड यू कैन सी हेयर दैट द पिक्चर हैज ऑल्सो शोज रेड But this one I don't think is yellow. Red and blue are quite clear, but third one I don't. So basically, jo hum naam rakhte hain, the phases are mentioned in reality as RYB, red, yellow, and blue. So their corresponding many things are colored as well to identify them. Well, but here, why we are using ABC? That's just for academic thing. So. For balance, we have got the neutral will have no current flowing through it. Okay, actually, what would happen? We will connect it to ground. We will connect it to ground normally. Or this grounding is not just on one end. We can have grounding on the generator side. We can have grounding on the way. We can have grounding on the user side as well or the load side. Multiple grounds. These grounds might have some in practice. If you check the grounds or earths, they might have some voltage levels of their own, depending on many things. So they might have some difference. So and it can also cause some current flowing in the neutral wire of the circuit. But ideally, this is the thing which I have told you that ideally our neutral current should be zero. And this neutral should be connected to ground or zero potential. So we are familiar with this one single line, single sinusoidal curve. But now we have to have the three curves working together in a circuit. ठीक है जी? अच्छा इसको हम when we have got a balance source. मैं खैर बैलेंस सोर्स की बात अभी यहाँ पर अभी आई नहीं है बैलेंस ये दैट वट एवर इज लुकिंग इन दिस स्लाइड इज बेसिकली वैलिड फॉर सोर्स और लोड एज वेल वी एन इज इक्वल टू वी फेज एट जीरो बिकॉज यू कैन थिंक ऑफ इट एज अलाइन विद रियल एक्सेस पॉजिटिव रियल एक्सेस वी बी एन इज द सेकेंड phase voltage magnitude is basically the same but angle is minus 20 degree then we have got VCN so whatever we see here VA and VB and VCN same things are shown here and these are normally our RMS values which we are looking at root mean square so in phasor form balance source as phasors balki kehte zyada acha hai ye hum phasors ki form mein isko represent kar rahe hain और जैसे आपको पहले ही बताया फेजेस आर बेसिकली सॉर्ट ऑफ रोटेटिंग वेक्टर्स और इनके जो टिप्स हैं ऑल देयर टिप्स इफ यू लुक एट देयर प्रोजेक्शंस बेसिकली देन दे विल जनरेट दीज वेव फॉर्म्स सो व्हाट वी वेव फॉर्म्स वी आर लुकिंग इन दिस फिगर साइनोसाइड बेसिकली दे आर द प्रोजेक्शंस ऑफ द टिप्स ऑफ द कॉरिस्पॉन्डिंग फेजर्स वी ए एन वी बी एन एंड वी सी एन सो बैलेंस सोर्स के लिए भी
वो सारी बातें जाकर बताई और मुझसे वी एन वी बी एन वी सी एन, अब यहाँ पर भी इसने वही नाम लिख लिया है, वो यहाँ से इधर से इधर तक कर लें। सो नाउ वी वांट टू हैव वन स्मॉल इंटरेस्टिंग थिंग, इफ़ वी ऐड दीज थ्री वोल्टेजेस वी ए एन प्लस वी बी एन एन प्लस वी बी एन होगा क्या, ये किसके बराबर है, वी पी विद जीरो फेज, वी पी माइनस 120। सो वी पी लेट्स इट इज इस वैन वी कन्वर्ट दिस क्या रखिए हमारे पास ये कौन से फॉर्म में था जनाब, पोलर फॉर्म, तो वी कैन कन्वर्ट इट इनटू रेक्टेंगुलर फॉर्म दिस, एंड वी पी कैन बी टेकन एज कॉमन, दिस इज जीरो फेज, जीरो फेज का मतलब हुआ वन, ठीक है जी, इसका जो कॉरेस्पॉन्डिंग है ओनली वी पी, वी पी है बेसिकली, वी पी प्लस जे जीरो बनता है ये, वी पी प्लस जीरो जे, अगर एफ को आप लिखना चाहें एज रेक्टेंगुलर फॉर्म। इसका क्या बनेगा जरा सेकेंड वाले का, इट विल बी दिस सेकेंड वन माइनस 0.5 वी पी माइनस क्या जनाब, मैं यहीं से देख के लिखा हूँ, बेसिकली अंडर थ्री बाई टू, अंडर थ्री बाई टू क्या बनता है भाई, 1.732 का हाफ, ओके अंडर थ्री बाई टू ही लिख देते हैं, वो आप जमा तफरीक बाद में करते रहना। सो जे अंडर थ्री बाई टू और ये भी वी पी इन टाइम्स वी पी, तो वी पी तो इस वेक्टर का या एक फेजर की अपनी लेंथ है ना, जिसका पीक मैग्नीट्यूड कहलाएगा, इसका प्रोजेक्शन है अलॉन्ग हॉरिजॉन्टल एक्सिस, वो रियल पार्ट शो कर रही है, प्रोजेक्शन अलॉन्ग वर्टिकल एक्सिस गिव्स यू द इमेजिनरी पार्ट ऑफ दैट कंपोनेंट, तो माइनस जे अंडर थ्री टू टू कंपोनेंट्स वो यहाँ शो किए हैं। सिमिलरली वी कैन हैव फॉर दिस वी सी एन प्लस माइनस 0.55 वी पी, रियल पार्ट इज माइनस 0.5 वी पी एंड द इमेजिनरी कंपोनेंट इज विद पॉजिटिव साइन प्लस जे अंडर रूट 3/2 वी पी, ओके। सो पुटिंग ऑल दीज थिंग्स हेयर एंड टेकिंग वी पी कॉमन, वट वी सी अ वेरी नाइस थिंग, वन द रियल पार्ट वन माइनस पॉइंट माइनस पॉइंट दे कैंसिल आउट and many part of the, overall for a balanced circuit the sum of all the three voltages will be equal to zero, wow very good, theek hai ji ye hai, acha KVL ko istemal kar rahe hain hum yahan par, kya tha aapke paas ye n hai na ji minus van, ye van aur plus vbn, these three things are making basically making a circuit, a closed circuit, minus van and you start from here माइनस वी एन एंड फिलहाल इसको हम कनेक्ट कर लें यहाँ पर ऐसे, अगर यहीं पे कनेक्ट कर लें प्लस वी ए बी, ये वी ए बी प्लस बी के बाद क्या करें जनाब वी बी एन, तो ये वी ए बी दरमियान में आ रहा है बिटवीन ए एंड बी, सो हेयर वी हैव गॉट वी ए एन, ठीक है जी, जिसका ऊपर पॉजिटिव नीचे नेगेटिव, और ये क्या है जनाब वी बी एन, ठीक है जनाब, इसका ऊपर पॉजिटिव नीचे नेगेटिव, सो इफ़ आई स्टार्ट फ्रॉम दिस एंड माइनस वी एन और हेयर आई हैव गॉट दिस थिंग विच इज, इसको मैं यहाँ पे वी ए बी लिख देता हूँ, ठीक है वी ए बी विच इज लाइन वोल्टेज बेसिकली, ठीक है जी, इसको लाइन वोल्टेज कहते हैं बिटवीन फेज ए एंड फेज बी, सो प्लस वी माइनस वी एन, और ये हमने इसके लिए जो स्टैंडर्ड रख लिया वी को ए को प्लस और बी को माइनस कर लें, वी ए बी और प्लस वी बी एन, सो वी कम बैक अगेन टू द सेम पॉइंट, फुल वन मैश और लूप इज कंप्लीट, सो एज पर किरचॉफ वोल्टेज लॉ दिस शुड बी इक्वल टू ज़ीरो, सो फ्रॉम हेयर वी कैन हैव एक्सप्रेशन फॉर वी ए बी ओनली, एक्सप्रेशन फॉर वी ए बी, वी आर इंटरेस्टेड इन वी ए बी इज लाइन वोल्टेज in terms of phase voltages van minus vbn, phase one phase minus other phase voltage will give us the line voltage, so van minus vbn, similarly we can find vbc and vca,
the other three line voltages VBC in terms of phase voltages. समझ में आ रहा है? हर एक में आप यू कैन सी ऑब्जर्व वेरी इजीली. द फर्स्ट सबस्क्रिप्ट इज हेयर ए, सेकंड सबस्क्रिप्ट बी बी, एंड ऑन द राइट हैंड साइड द सेकंड सबस्क्रिप्ट फॉर ईच इज एन. सो बेसिकली दीज आर ऑन द लेफ्ट हैंड साइड वी हैव गॉट फेज वोल्टेजेस, ऑन द राइट हैंड साइड द डिफरेंस ऑफ लेफ्ट हैंड साइड वी हैव गॉट लाइन वोल्टेजेस. दीज आर लाइन वोल्टेजेस and these line voltages have been shown as difference of two phase voltages. So we can link line voltage and phase voltage with each other. अच्छा जी, ये line voltages VAB, ठीक है, VAB, VBC और यहाँ पर भी उसने फिर आपको ये शो किया कि किसके बराबर बनती है. ये भी बड़ी मज़े की चीज़ है. तो ये फर्स्ट लाइन, फर्स्ट इक्वेशन वी ए बी इक्वल टू वी ए एन माइनस वी बी एन. तो वी एन है किसके बराबर? अभी हमने ऊपर वी नो दैट वी ए एन इज इक्वल टू वी पी विद जीरो फेज, और सेकंड इज वी बी एन विद वी पी माइनस विद हैविंग माइनस 120 डिग्री फेज. सो अगेन वी कन्वर्ट दिम फ्रॉम पोलर फॉर्म टू रेक्टेंगुलर फॉर्म एंड सिंप्लीफाई, वी गेट अ नाइस formula is under root 3 times Vp and having angle 30 degree. Similarly, doing the same sort of manipulation, we have three line voltages as under root 3 Vp minus 90, under root 3 Vp minus 210. So basically the magnitude of line voltage is under root 3 times द फेज वोल्टेज, यानी फेज वोल्टेज से बढ़कर होगा. 1/3 इज 1.732 टाइम्स, ठीक है जी, वी पी. अब इसमें फिर हम बात कर रहे थे, अभी सवाल कर रहे थे, ये जो डेल्टा कनेक्शन है, अभी तो हम ये सारी बात कर रहे हैं, वी आर टॉकिंग अबाउट वाई कनेक्शन और स्टार कनेक्शन. इन केस ऑफ डेल्टा कनेक्शन फेज वोल्टेज एंड लाइन वोल्टेज आर वन एंड द सेम, ठीक है जी. अच्छा, अब जनाब इसमें आ जाएं, हाउ टू शो देयर फेजर्स, ठीक है. तो ये आपने पहले वी ए एन, वी सी एन और वी बी एन तो शो किए थे, अब हमने ये वी ए बी और क्या नाम है वी बी सी और वी सी ए भी शो कर दिए. यहाँ से व्हाट वी हैव फाउंड हियर, वी ए बी इज एट 30 degrees और वी बी सी माइनस 90 और वी सी ए माइनस 210, ठीक है. ये दीज आर द थ्री. ये कौन सी वोल्टेज है जनाब? ये लाइन वोल्टेज. और पहले हमने क्या शो किए हुए थे, ये वी ए एन और वी बी एन और वी सी एन, दे आर द बेसिकली फेज वोल्टेजेस. तो लाइन वोल्टेजेस आर, यू कैन सी दे आर नॉट इन फेज विद फेज वोल्टेजेस. ये भी इम्पोर्टेंट बात है, इनके आपस में फेज डिफरेंस भी मौजूद है. तो मैग्नीट्यूड के लिहाज से ये बात है, अंडर रूट थ्री टाइम्स. अच्छा, अब ये सोर्स और लोड जो हैं, दे कन्फिग्रेशंस कनेक्शन की, हाउ डू वी कनेक्ट द थिंग्स, दे आर डिफरेंट कन्फिग्रेशंस, इट इज़ ऑल्सो अलाउड. एक तो हमें समझ में आ रहा है, वेरी वेरी सेंसिबल, कि इफ़ यू हैव गॉट अ वाई कनेक्टेड सोर्स, we can connect it with a Y connected load. Okay, if you have delta connected source, we can connect it with a delta connected load, but we can do the cross work as well. That means if we have got Y connected load source, we can connect it to delta connected load as well. It's allowed. This is a vice versa is also available and allowed. So all the four configurations, possible configurations are there. अच्छा जी, अभी थ्री फेज सर्किट, यही वही सारी व्हाट वी हैव सीन हेयर. आपको यहाँ पर लोड के लिहाज से इन थ्री फेज सर्किट्स, जेड वाई, जेड वाई, जेड वाई, द थ्री, द बैलेंस लोड विल हैव ऑल द इम्पिडेंसेस ऑफ द थ्री फेजेस इक्वल. सो केसीएल, व्हाट डज केसीएल टेल अस? देखिए इस पॉइंट पर क्या करें, आप किसी एक नोड को ले लें, इस नोड को ले लें, एन नोड, एन ये कह रहे हैं, द करंट्स फ्लोइंग अवे फ्रॉम इट और आई ए, आई बी, आई सी एंड लेट्स से आई एन,
So KCL states that the sum of all the currents flowing away from the node जी क्लास खत्म हो गई या अस्सलाम वालेकुम, वेलकम अगेन। देयर वाज सम फ्लिकरिंग ऑन माय साइड इन पावर व्हिच कॉज्ड दिस इंटरनेट टू गो आउट, सो इट रिक्वायर्ड बेसिकली सम रीस्टार्टिंग। So we are back again. So now we have reached. We are looking at the balance condition. Under balance condition, the neutral current In is zero. So putting this equal to zero, what do we get? Ia plus Ib plus Ic equal to zero. So when we look at IL line current, which is basically equal to Ia or Ib or Ic, it will be equal to what? It will be equal to the phase voltage divided by the impedance ZY हमने शो की है, ठीक है, मैग्नीट्यूड ऑफ दैट इम्पिडेंस ZY डबल बार। सो हियर एग्जांपल शोन फ्रॉम द बुक व्हिच वी हैव मेंशनड, रोजा बुक, आई विल शेयर दैट बुक एज वेल। इन अ बैलेंस्ड YY सर्किट द लाइन वोल्टेज इज VL 480 वोल्ट्स RMS, बहुत बड़ी वोल्टेज है हम तो बस, एंड द फेज इम्पिडेंस ZY 24 + j9 ohms per phase. Using VAN angle equal to zero as a phase reference, find the line current and the line voltage phasors for a positive phase sequence. ठीक है, ये अभी हमने जो फेज देखे थे ना VAN, VBN, VCN के, वो जीरो पर एक VAN, फिर VBN जो है -120 पे, फिर VCN -240 पर, दिस इज कंसिडर टू बी पॉजिटिव फेस सिक्वेंस। अगर फेस सिक्वेंस कोलेट कर देंगे तो दैट वुड बी नेगेटिव फेस सिक्वेंस। तो ये भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट इशू होता है, फेस सिक्वेंस आप कहीं बाद में पढ़ेंगे। सो मैग्नीट्यूड ऑफ फेस वोल्टेज इज वी लाइन इज नोन टू अस, सो वी कैन फाइंड द फेस वोल्टेज। वी लाइन इज हायर इन केस ऑफ वी लाइन बेसिकली इज इक्वल टू अंडर रूट थ्री टाइम्स वी पी, हमने ये पढ़ा था ना पहले। तो हमें वी लाइन ऑलरेडी गिवन है एंड वी हैव टू फाइंड वी फेज, वी फी, वी पी। सो दैट इज फाउंड बाय डिवाइडिंग वी एल बाई अंडर रूट थ्री, जैसे 277 वोल्ट्स।
VAN किसके बराबर है जनाब? That is VN is basically the VAN, VBN and VCN both have, all the three would have this voltage as their voltage. Angles will be different. Okay. Angle of VAN 0 degree and the phase and line current. Line current can also be found VAN divided by the impedance. Impedance ZY is given to us. We are considering here balanced load as well. So 25 plus J9 is go up. You can convert it into magnitude. Its magnitude is 25 plus J9 magnitude. Yeah, it's not written here. You can consider it 24 square plus 9 square whole under root. So angle is given as angle is defined out. Kar diya. Angle kaise nikalte hain? Tan inverse real part, imaginary part divided by the real part. Tan inverse 9 by 24 will give you 20.6 degrees. Yes. So eventually we get the answer 10.8 magnitude and minus 20.6 degrees ampere current. Other two line currents will have the same magnitude. Balanced hum le rahe, but they will separate in phase by 120 degrees. So, ye minus 120 hai, toh kya hoga? Minus 120, usme minus 120 ho kare, minus 140 ho jayega, magnitude wahi. Or minus 120 mazid kare, it will give us minus 260. Theek hai? In a positive phase sequence, VAB leads VAN by 30. Abhi humne upar figure dekhi thi, wahan par hi dekha. Hence, VAB is जो है वो किसके बराबर होगी? ओ सॉरी, स्लाइड शेयर नहीं हो रही. गुड टू टेल मी. मतलब वो रीस्टार्ट हुआ था. उफ. So let's come back. Example 16-14. Basically, ये रोज़ा की बुक जो है उसका चैप्टर 16 है, लास्ट चैप्टर उसका वहाँ से लिया गया. सो वी आर टॉकिंग अबाउट अ बैलेंस वाई डैश वाई स्टार स्टार सर्किट. लाइन वोल्टेज इज वी एल 480 वोल्ट्स आर एम एस, जिसको हम या वी ए बी या वी बी सी या वी सी ए कह रहे हैं, तो वी ए बी ले रहे हैं इसको फॉर एग्जाम्पल. एंड द फेज इम्पिडेंस जो है वो जेड वाई 24 प्लस जे 9 ओम्स इलेक्ट्रिकल फॉर्म में, पोलर फॉर्म में पर फेज. सो एंगल फॉर वी ए एन 0 डिग्री फेज रेफरेंस के तौर पे हम ले लें, ठीक है. फाइंड द लाइन करंट एंड लाइन वोल्टेज फेजर्स फॉर पॉजिटिव फेज सीक्वेंस. सो पॉजिटिव फेज सीक्वेंस में वी ए एन फॉर वी बी एन और वी सी एन, ठीक है. ये तीन चीज़ें होती हैं हमारे पास. और आपके पास जो लाइन वोल्टेज बनेंगी वो वी ए बी वी बी सी और वी सी ए, और लाइन करंट्स क्या हैं वो आई ए आई बी आई सी. सो फर्स्ट वी हैव while line voltage is known to us, so we have to find VP, phase voltage. Phase voltage जो होती है वो जैसे VAN समझ लें इसको, या VBN और VCN, इसको हम phase voltage कहते हैं. फेज वोल्टेज मैग्नीट्यूड कैन बी फाउंड बाई डिवाइडिंग वी एल बाई अंडर रूट 3, एंड सो वी ए एन बिकम्स 277, और मैग्नीट्यूड और एंगल एसोसिएटेड 0 डिग्री फेज रेफरेंस है. And phase A line current can be found from the formula. When we know the phase voltage, we divide it by the phase impedance ZY. वो तीनों phase में एक जैसी है. So we can find this thing. So ये आपके पास 277 angle 0 है. नीचे आपके पास ये 24 plus J9 magnitude. You can find this magnitude by 24 plus J9 का जो magnitude है, you can find it. कैसे find करेंगे भाई? कौन बताएगा मैग्नीट्यूड कैसे निकालते हैं? सो 24 स्क्वायर प्लस 9 स्क्वायर अंडर रूट किसी मैग्नीट्यूड. एंगल कैसे निकालते हैं? टेन इनवर्स इमेजिनरी पार्ट डिवाइड बाय रियल पार्ट. टेन इनवर्स 9 बाय 24 विल गिव अस दिस 20.6 डिग्रीज. सो रिजल्टेंट इज 10.8 मैग्नीट्यूड एंगल हैविंग माइनस 20.6 डिग्रीज एंड दिस एम्पेयर्स फॉर यूनिट एंड दिस एन आरएमएस क्वांटिटी रूट मीन स्क्वायर. So from here we can have an idea about IB and IC, because it is a balanced system. Magnitude will be the same, angle will be will differ by minus 120. So minus 20.6 minus 120 gives us minus 140.6, and the third current IC will be again having same magnitude, but again now this is phase difference with this IB is minus 120 more, that gives us minus 260.6 degrees. So we know that in positive phase sequence, VAB is leading VAN
बाय 30 डिग्री। अभी हमने जो फिगर ऊपर देखी थी, एक वापस थोड़ा सा मैं जाना चाहता हूँ, यहाँ पर भी है ये इसमें इतना अच्छी नहीं, थोड़ा ये वाली। तो वी ए बी जो है बेसिकली इट लीड्स वी एन बाई 30 डिग्री, सिमिलरली वी सी ए लीड्स 30 डिग्री। सो वी कैन फाइंड वी ए बी, ठीक है, वी ए बी इक्वल टू वी ए बी बेसिकली हैविंग लाइन वोल्टेज, लाइन वोल्टेज हमें दी थी 480 वोल्ट्स, एंगल क्या होगा 30 डिग्री, तो 480 और एट 130 डिग्री, ये वोल्टेज है, आर एम एस वैल्यू है। सिमिलरली वी कैन नो अबाउट वी बी सी एंड वी सी ए, द अदर टू लाइन वोल्टेजेस, उसमें क्या एंगल होगा, 30 माइनस 120 गिव्स अस -90 डिग्री, -90 माइनस 120 गिव्स अस -210, ठीक है जी, मैग्नीट्यूड्स तीनों के बराबर हैं। सो अच्छा, पावर की बात, थ्री फेज सर्किट्स में हाउ टू टॉक अबाउट पावर, द बैलेंस वाई कनेक्टेड लोड पावर थ्रू ईच फेज इज गिवन बाय, कैसे होगा, जो आपका फेज इम्पिडेंस है जेड वाई, तो आई स्क्वायर जी फार्मूला है या आई स्क्वायर आर आपने पढ़ा होगा, इसमें इम्पिडेंस की बात करें तो आई एल इज द लाइन करंट, या आई ए आई बी आई सी जो हम कह रहे हैं वही लाइन करंट्स हैं, और जो अपनी अपनी इम्पिडेंसेज है वो जेड वाई, तीनों को हम चूँकि बैलेंस है तो इसलिए, तो टोटल पावर किसके पास हो जाएगी, तीनों फेज की जो पावर है उसको ऐड कर लेंगे तो दैट इज़ टोटल पावर, दिस इज टोटल अपेरेंट पावर, एल शो कर रहा है लाइन के हिसाब से, तो आई एल स्क्वायर जेड वाई इंटू थ्री। अच्छा, आई एल जो है वी ऑल्सो नो दैट आई एल इक्वल टू फेज वोल्टेज डिवाइड बाय द कॉरस्पॉन्डिंग इम्पिडेंस के बराबर है, ठीक है जी, तो फेज वोल्टेज किसके बराबर है, खुद लाइन वोल्टेज डिवाइड बाई अंडर थ्री डिवाइड बाई जेड वाई। सो अगेन दिस थिंग जो हमने भी यहाँ ये लिखा है, थ्री आई एल्स का जेड वाई, फ्रॉम हेयर वी कैन राइट थ्री आई एल इंटू आई एल इंटू जेड वाई, और आप जो आई एल है अभी हमने बताया कि ये वी एल डिवाइड बाई अंडर थ्री जेड वाई मैग्नीट्यूड के बराबर हो सकता है, तो वी आर गोइंग टू पुट दिस थिंग हेयर, ओके।
सर माइक म्यूट है आपका। अब ठीक हो गया। सो नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज टेलीजेंस थ्योरी, सेकंड टॉपिक फॉर टुडे। सो सम ऑफ ऑल द पावर्स, सोर्स की पावर्स को भी ले लें और क्या नाम है आपके लोड जो हैं आपके पूरे सर्किट में जितनी चीज़ें कनेक्टेड हैं उन सब की जो पावर्स हैं इंस्टेंटेनियस पावर्स, इफ यू ऐड ऑल ऑफ दो दैट वुड बी इक्वल टू ज़ीरो। ठीक है, इसका मतलब एक और भी है, एनर्जी लॉ जो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी है, सोर्स इज गिविंग पावर टू द सर्किट एंड सर्किट इज कंज्यूमिंग इट, रेजिस्टिव पार्ट जो है वो क्या कर रहे हैं उसको डिसिपेट कर रहे हैं इन फॉर्म ऑफ हीट और लाइट, और जो आपके इंडक्टर कैपेसिटर हैं वो क्या कर रहे हैं उसको स्टोर कर रहे हैं एज मैग्नेटिक फील्ड में या इलेक्ट्रिक फील्ड में रेस्पेक्टिवली। ओके, सो ऑल द पावर गिवन ओवर बाय द सोर्स कैन नॉट बी शुड बी इक्वल टू द पावर डिलीवर्ड टू द लोड साइड, बेसिकली दैट्स द रीजन। सो दैट्स द सम ऑफ ऑल द जी, ये कौन सा सम है जो कहते हैं, इसको कहते हैं अलजेब्रिक सम ऑफ ऑल दीज पावर्स इज इक्वल टू जीरो। तो ये केवीएल से हमें आपको वीके मिल जाएंगे जो आपके वो, और केसीएल से आपको करंट्स मिल जाएंगे आई केस। यहाँ इसने एक एग्जांपल दी हुई है बुक में, उसकी एग्जांपल है उसकी, ये डिफरेंट जो पोर्शंस हैं उसमें, सो V1 V2 V3 V4 V5 ये, और इनके साथ जो वोल्टेज हैं वो भी लिख दिए हैं, जो करंट से वो भी लिख दिए, करंट यहाँ पर फ्लो कर रहे हैं, तो करस्पॉन्डिंग वोल्टेज और करंट्स का जो प्रोडक्ट्स हैं वो भी दे दिए हैं। अब इसमें आपके पास एक जो है ना, ये जो टोटल है 8+4 इज क्या हो गया 12, 12+8 20, 20+6 इज 26 और ये +4 हो गया 30 और -30 दैट गिव्स यू ओवरऑल सम ऑफ अलजेब्रिक सम ऑफ ऑल द पावर्स इक्वल टू ज़ीरो। ठीक है जनाब, और इसमें थोड़ी सी और डिफरेंट वैल्यूज आ गई है, अगेन यू कैन वेरीफाई 8+10 इज 18 एंड हेयर 7 and 5 = 18 एंड 12 गिव यू 30+30 एंड दीज टू थिंग्स दे गिव अस -30 सो अगेन ज़ीरो। सो डिफरेंट फिगर्स आर शोन हेयर। ठीक है, डिफरेंट कई तरीकों से इसको उसने बुक में प्रूव करने की कोशिश भी की है। सो कंसिडर आर्बिटर सर्किट, लेट द एसोसिएटेड डायग्राफ, जी डायग्राफ जो सर्किट हम डायग्राम बनाते हैं उसको कह रहे हैं, हैव सो मेनी ब्रांचेस, बी ब्रांचेस, लेट अस यूज एसोसिएटेड रेफरेंस डायरेक्शंस, लेट आई बी एनी सेट ऑफ ब्रांच करंट सेटिस्फाइंग KCL फॉर दैट सर्किट, डायग्राफ मीन सर्किट, एंड वी बी एनी सेट ऑफ ब्रांच वोल्टेज सेटिस्फाइंग KVL फॉर दिस फिगर और सर्किट जी। तो एज समेशन अगर शो करें तो वी के इंटू आई के अलजेब्रिक सम फॉर ऑल द ब्रांचेस, जो बी ब्रांचेस नंबर तादाद की तादाद बी तक है, के इक्वल टू 1 to b इज इक्वल टू जीरो। इसको अगर हम लिखना चाहें एज वेक्टर प्रोडक्ट, तो यहाँ पे से देखें आपने आई और वी को उसने एक आई ले लिया जो आई वन आई टू से लेकर आई बी को एज अ वेक्टर शो कर रहा है, ये कौन सा वेक्टर है, कॉलम वेक्टर है, और बी वी जो है वी वन वी वी टू से लेकर वी बी तक अगेन अ कॉलम वेक्टर एंड दे हैव सेम साइज। ठीक है, इसमें बी एलिमेंट है, बी एलिमेंट्स हैं। सो हाउ कैन वी रिप्रेजेंट दिस अलजेब्रिक समेशन एज अ वेक्टर प्रोडक्ट, दिस इज वी टी इंटू आई, वी ट्रांसपोज बेसिकली। तो वी ट्रांसपोज जब करेंगे, मैं थोड़ा सा लिख देता हूँ यहाँ पर आप को, मैं वेक्टर फॉर्म वी वन, मैं कॉमा नहीं, कॉमा डालूँ ना, कॉमा नहीं डालता जाओ, कॉमा वी टू अप टू वी बी, ये जब ट्रांसपोज किया तो कॉलम वेक्टर विल बिकम अ रो वेक्टर, और सेकंड थिंग आई रिमेन्स अ कॉलम वेक्टर एज सच, सो इट इज़ आई वन। ओके, सेकंड एंट्री इज आई टू एंड सो ऑन अप टू आई बी, जो है ये बाहर निकल गया। खैर, अब मल्टीप्लिकेशन कैसे होती है, फर्स्ट एलिमेंट बना, फर्स्ट एलिमेंट इसका साइज क्या है, इसका साइज है 1 × b और दूसरा साइज क्या है b × 1। तो वेक्टर मल्टीप्लिकेशन या वेक्टर मल्टीप्लिकेशन क्या कहती है, नंबर ऑफ कॉलम्स ऑफ फर्स्ट क्वांटिटी शुड बी इक्वल टू नंबर ऑफ रोज ऑफ सेकेंड,
दीज आर इक्वल, वेरी गुड, ओके। और जो आंसर आएगा उसका साइज क्या होगा, ये बाहर वाले जो नंबर्स हैं, वन इंटू वन, वन क्रॉस वन। अब ये देखें, वी वन इंटू आई वन, दिस इज वी वन टाइम्स आई वन प्लस वी टू इंटू आई टू, ओके, प्लस इट अब गोज ऑन अप टू वेयर, अप टू वी बी इंटू आई बी, वी बी इंटू आई बी। तो भाई ये क्या है, व्हाट इज दिस? अगर इसको मैं लिखना चाहूँ एज समिशन, आई कैन राइट इट लाइक दिस, कोई आई कैन इंट्रोड्यूस सम इंडेक्सिंग के मैंने इस्तेमाल कर लिया, वी के इंटू आई के, ओके, एंड के स्टार्ट्स फ्रॉम वन एंड गोज अप टू बी, दैट्स द सेम फार्मूला। सो अलजेब्रिक सम ऑफ दीज प्रोडक्ट्स वी के आई के कैन बी ऑल्सो बी शोन एज अ वैक्टर प्रोडक्ट विच इज़ वी ट्रांसपोज टाइम्स आई। यह कहीं पर आपको बाद में ज़िंदगी में शायद कहीं ज़रूरत पड़ेगी, अच्छे कोर्सेज करने पड़ेगी आपको, जब आपको, बिकॉज वट वी आर डूइंग, वी आर यूजिंग वैक्टर एंड मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन अलॉट। सो हाउ टू राइट दिस थिंग, यू कैन राइट दिस थिंग एज जस्ट अ सिंपल वैक्टर मल्टीप्लीकेशन, ओके। तो गिवन कनेक्टेड डायग्राफ जी, जो भी सर्किट डायग्राम है, और वोल्टेजेस जो है वो सेटिस्फाई के वी एल, करंट सेटिस्फाई के सी एल। सो इसने मुख्तलिफ, एक बार वी डैश आई डैश का शो किया है, एक बार वी डबल डैश आई डबल डैश का शो किया हुआ है, ठीक है जी, एक ही सर्किट के लिए, अब मुख्तलिफ जगह पर। अब ये कहता है जनाब कि सर्किट अगर आपका एक ही है तो वी डैश ट्रांसपोज इनटू आई डैश इक्वल टू ज़ीरो, और इनके जितने भी कॉरस्पॉन्डिंग क्रॉस मल्टीप्लीकेशन हैं वी और आई के, वो भी सबके सब जीरो के बराबर हैं। एंड बेसिकली द रीज़न बिहाइंड इट, लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। सो कहते हैं वी डैश वी डबल डैश एंड आई डैश एंड नॉट इट एक्सेप्ट दे आर फ्रॉम द सेम डायग्राफ एंड दे सेटिस्फाई किरचॉफ्स लॉज। सो व्हाट नेक्स्ट, अच्छा व्हाट नेक्स्ट जो है ना, ये बेसिकली एक किस्म का आगे जो कुछ हम देख रहे हैं, दैट इज़ जस्ट टू हैव टू बूस्ट योर इंटरेस्ट, इट इज़ नॉट पार्ट ऑफ कोर्स। इसमें रिसर्च पेपर्स कुछ दिए हुए हैं, और बायोलॉजी के अंदर कैसे इस्तेमाल हो रहा है, इंटेलिजेंस थ्योरम का ये विकीपीडिया का जो लिंक है वो आपको यहाँ शो किया हुआ है, यू कैन लुक एट दैट एज वेल। एंड देन वी क्लेम दैट ENA is a very important course, it forms a basis for electronics, it forms a basis for network synthesis, okay, basis for control and power and many other courses as well, okay. Aapko yaad hoga, we started from somewhere here, jo aapne isme network synthesis ki baat ki hai, abhi fir hum network synthesis nahi kar rahe, ye design portion kehlata hai, ki aapke paas ek tuned transfer function ho ya ek network function ho, how to convert it into a circuit, so that's important thing. फिर ये एक इन्वर्टर तो आपने सुना होगा, इन्वर्टर की बात की है, ठीक है जी, ये मैकेनिकल डिवाइस बेसिकली है, और एक अच्छा कुछ और पेपर्स का यहाँ रेफरेंस दिया हुआ है, ये रडॉल्फ कॉलमैन आपके लिए फ़िलहाल तो बड़ा नया नाम होगा, बड़ी इंपॉर्टेंट पर्सन, इसने एक कॉलमैन फिल्टर डिज़ाइन किया था, ये फ़िल्टर वो नहीं है जो हम कागज़ वाला फ़िल्टर समझते हैं, ये वो फ़िल्टर भी नहीं है बेसिकली जो हम कम्युनिकेशन के लिहाज से फ़िल्टर समझते हैं, इट्स एन एस्टिमेटर, सो कंट्रोल के अंदर इसका काफ़ी काम होता है। सो हेयर आर इन द कंक्लूजन स्लाइड, लास्ट स्लाइड, वी हैव इन दिस कोर्स यू हैव स्टडीड सो मैनी थिंग्स, सिंथेसिस हमने नहीं पढ़ी इस कोर्स के अंदर, ठीक है जी, एनालिसिस पढ़ी है, बोडे प्लॉट्स पढ़े हैं, इलेक्ट्रिकल पॉलोजी पढ़ी है, टू पोर्ट नेटवर्क, पोल जीरो नेटवर्क पढ़े हैं, नेटवर्क थ्योरम्स पढ़े हैं, लैपलेस ट्रांसफॉर्म पहले भी आपने पढ़ा था, यहाँ दोबारा पढ़ा है, सेकंड ऑर्डर सर्किट्स को हमने पढ़ा है। तो दीज आर द फ्यू ब्रीफ ग्लैंस ऑफ व्हाट वी हैव स्टडीड इन दिस कोर्स, एंड दैट्स ऑल फॉर टुडे, ठीक है जी। आपका तकरीबन, मेरा ख्याल तो था आधे घंटे में ख़त्म करूँगा, लेकिन मैंने थोड़ा ज़्यादा टाइम ले लिया, एंड आई नो मोस्ट ऑफ़ यू विल बी, क्या पता लोग नाश्ता किए बगैर बैठे हैं जी, तो